नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश आपका स्वागत करता हूँ टेक मराठी यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जैसे ही कोई कॉल करता है अपने मोबाइल पे तो आप रिंगटोन सुनते होंगे। कोई लोग अच्छा रिंगटोन बजाते हैं, कोई गाना अच्छा लगाते हैं, कोई अच्छा सा कुछ कॉमेडियन रखते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप सोचो, अगर किसी का फ़ोन आता है और आप उसमें वीडियो का रिंगटोन बजाते हो, मतलब जैसे ही फ़ोन आए तो गाना बजना चालू हो जाए और डांस दिखना चालू हो जाए, तो कितना अच्छा लगेगा। अपने दोस्तों को, जो साथ में रहेगा, जो साइड में रहेगा, वो देखेगा तो उसको कितना अच्छा लगेगा। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने वीडियो में, मतलब अपने फ़ोन में इनकमिंग कॉल के लिए रिंगटोन की जगह पे वीडियो की रिंगटोन कैसे लगाए। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। इस साइड में देख सकते हैं आप किस तरह से वीडियो रिंगटोन दिखती है। तो उसके लिए क्या क्या सेटिंग करनी है, कौन सा एप्लीकेशन लेना है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो गौर से लास्ट तक ज़रूर देखिए, और वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर लीजिए। चलो दोस्तों, देखते हैं किस तरह से वीडियो रिंगटोन लगाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि कॉलर टून की जगह पे रिंगटोन में आप किसी वीडियो को लगाएं, तो चलो मैं दिखाता हूँ कैसे करना है। लेकिन इसके पहले आपको एक काम करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ, ये जो मेरा वीडियो दिख रहा है उसके नीचे जो लाइक का बटन है इसको आपको दबाना है। बाद में ये सब्सक्राइब का जो रेड कलर का बटन दिख रहा है इसको दबा के आगे एक बेल आइकन आएगा, उसके बाद में उसको दबा के ऑल पे सेट करना है। बस आपको इतना ही काम करना है, और नीचे जाके कमेंट बॉक्स में आपको नाइस वीडियो करके कमेंट करनी है। बस आपको इतना ही काम करना है। तो चलो दिखाते हैं कि किस तरह से आप अपने कॉलर टून में वीडियो लगा सकते हैं। तो इसके लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलो मैं कौन सा एप्लीकेशन आपको दिखाता हूँ। इसकी जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दी है, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, या तो फिर यहाँ पर गूगल के प्ले स्टोर से भी आप कर सकते हो। गूगल के प्ले स्टोर में जैसे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है, जो आपके माइंड में है वही सर्च करना है। जैसे वीडियो कॉलर टून, इस तरह से आप लिख के सर्च कर सकते हो। इसमें आपको जो अच्छा लगे वो चुन लीजिए, इसमें बहुत सारे हैं। तो मैं ये VI ट्यून वीडियो रिंगटोन वाला सिलेक्ट करता हूँ, क्योंकि ये मैंने एक्चुअली इंस्टॉल किया हुआ है, इसलिए इस तरह से शो कर रहा है। आपको इसको इंस्टॉल करना है, और जो परमिशन पूछेगा वो आपको परमिशन देनी पड़ेगी। तो इसको चलो करते हैं ओपन। जैसे हम लोग इसको ओपन करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस के बाद में आप देखते हैं क्या क्या होता है। ये देखो, इस तरह से एक आलिया का एक वीडियो आ रहा है। आपको नीचे कमेंट लिखा है, उसमें कमेंट पे कंटिन्यू लिखा है, कंटिन्यू करना है। जैसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ऑप्शन आते हैं वीडियो टून सिलेक्ट करने के लिए। पहला है सिलेक्ट फ्रॉम गैलरी, अगर आपकी गैलरी में कोई अच्छा गाना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली सेट कर सकते हो। दूसरी चीज़ है रिकॉर्ड फ्रॉम कैमरा, अगर आप अपने कैमरे से कुछ रिकॉर्ड करके रखना चाहते हो तो भी यहाँ से रख सकते हैं। तो और तीसरा एक ऑप्शन होता है इसमें, जो एप्लीकेशन है ये खुद कुछ वीडियो आपको देता है, जिसमें से आप सिलेक्ट करके वीडियो टोन लगा सकते हैं। तो चलो इसको मैं करता हूँ बंद, और देखते हैं वीडियो टोन कौन कौन सी दे रहा है एप्लीकेशन। आप देख सकते हैं ये है भगवान शंकर जी का, ये कुछ तुमसे करके गाना है, ये ऐसे बहुत सारे गाने भी वो देता है, जो आप सिलेक्ट करके यहाँ पे वीडियो की टून लगा सकते हो इनकमिंग कॉल पे। जैसे कॉल आएगा तो यहाँ पे वीडियो बजेगा। तो ये जो नीचे दिख रहा है आप यहाँ से भी कुछ सिलेक्ट करके लगा सकते हो। तो चलो मैं आपको एक सिलेक्ट करके दिखाता हूँ। जैसे आप इसको दबाओगे तो पहले वॉच वीडियो आएगा, अगर देखना है तो वॉच कर लीजिए, या तो फिर सेट एज वी टून कर सकते हैं। आप ऊपर ऑप्शन दिख रहे हैं, थोड़ी बहुत ऐड आएगी क्योंकि ये फ्री का ये है एप्लीकेशन है, तो इसको थोड़ा स्किप कर लीजिए। और आप देख सकते हैं ये वीडियो है, इसको सेट एज अ वी टून करके सेट फॉर ऑल कर लीजिए, और यहाँ पे कुछ परमिशन पूछेगा तो इसको परमिशन दे दीजिए, अलाउ अलाउ कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आप कौन सा नंबर है वो वेरीफाई भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप कंटिन्यू कर लीजिए। ये मेरा नंबर शो कर रहा है, तो ये मेरा वेरीफाइड हो गया। आपको भी अपना नंबर वेरीफाई करना पड़ेगा। तो ये देखिए सेट भी हो चुकी है। चलो मैं आपको अभी बजा के दिखाता हूँ दूसरी जगह से कॉल करके। तो चलो मैं कॉल करता हूँ। अभी देखते कॉल आएगा इसके ऊपर, तो आपको दिखाई देगा कि इसमें वीडियो टून बज रही है।
देखिए अभी कॉल आया है लेकिन यहाँ पे वीडियो बज रहा है। इस तरह से आप वीडियो की कॉलर ट्यून लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में वीडियो की रिंगटोन लगा सकते हैं जो बहुत ही बढ़िया दिखती है। आपके बाजू वाला अपने दोस्तों को आप ऐसी वीडियो टोन लगा के आश्चर्यचकित कर सकते हैं। वो भी सोचेंगे कि यार तूने कैसे किया। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए अगर अभी तक नहीं किया हो तो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि जैसे भी नई वीडियो बनाओ इसकी पहले नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।